everyone, myself Lakshmipriya Parijay. Welcome to Learn Grow channel. In this chapter, we are going to discuss the poem Daffodils for plus 2 second year students. Daffodils. Daffodils ହେଉଛି ଏକ flower written by William Wordsworth. Introducing the poet. Poet को विषय किछि जानिबे. William Wordsworth was born in 1770 and died in 1850. William Wordsworth is one of the major poets of his time. William Wordsworth ତାଙ୍କ ସମୟର ଜଣେ ପ୍ରମୁଖ କବି ଥିଲେ. He was honored as a England poet laureate. William Wordsworth को इंग्लैंडर पोएट लोरेट्सर उपाधि दिया जाइथिला. इंग्लैंडर पोएट लोरेट्सर उपाधि रे तांको सम्मानित करा जाइथिला. काकू विलियम वर्ड्सवर्थ को. He defines poetry as spontaneous overflow of powerful feelings arising from emotion recollected in tranquility. He defines poetry. से poetry को define करथिले, संज्ञा देथिले. Poetry as spontaneous overflow of powerful feeling. He defines poetry as spontaneous overflow. Spontaneous होउछि automatically बा स्वतः प्रभुत्व भाबरे. Poetry as spontaneous overflow of powerful feeling. Overflow powerful feeling. शक्तिशाली फीलिंग्स सब arising from emotion केमिति आसीबो ना arising from emotion द्वारा आसीबो and recollected in tranquility and एकत्रित होई recollected in tranquility माने होची प्रशांति शांति बा peaceful recollected in tranquility एको कविता रे परिणत हेबो. He is a poet of nature. पोएट ऑफ नेचर किए से विलियम वर्ड्सवर्थ होइचंती पोएट ऑफ नेचर. से कोन प्राकृतिक कवि एंड यूज टू कॉमन वर्ड टू एक्सप्रेस हिज फीलिंग्स. से सब बेले कॉमन वर्ड यूज करंती तांकर फीलिंग्स को एक्सप्रेस करिया पे जहा द्वारा सहज रे तमे माने बुझी परिबो. and use to common word to express his feelings. से सब बेले साधारण वर्ड सब यूज करंती जहा द्वारा समस्ते तांकर पोएट्री को सहजरे बुझी परिबे. Then we will go to the text. Text देखो हमें कविता को जिबा. Text देखो. I wandered lonely as a cloud. I wandered lonely as a cloud that floats on high over vales and hills. When all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils, beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. I wandered lonely as a cloud. I wandered कौन? I wandered lonely as a cloud. बुझिबे को भल से क्लियर से बुझिया को चेष्टा करो. I want कवि किते सुंदर भाबरे daffodils को वर्णना करछंती. I wandered lonely as a cloud. I wandered माने होची moving aimlessly बा लक्ष्यहीन भाबरे बुलिबा को moving aimlessly कहा जाय. moving aimlessly. I wandered lonely होची एकाकी बुलिबा. I wandered lonely as a cloud. कहा परी गोटे क्लाउड परी. एठी कवि निजको गोटे भसा बादल सहित कंपेयर करिसंती. That floats on high over vales and hills. That floats होची भासीबा on high over vales and hills. Vales होची valleys बा उपत्यका and hills. Over vales and hills. Vales और hills ऊपरे भासु थाए के से कवि निजको गोटे भसा बादल परी कंपेयर करिसंती. When all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils. देखो when I saw a crowd, हठात से देखिले कौन क्राउड मीन्स कौन ना जनगहली. क्राउड मीन्स कौन जनगहली. ए host of golden daffodils
बहुत संख्यक गोल्डन डैफोडिल्स की देखिले एटी क्राउड कहा उद्देश्य तुलना करा जायछि कहा उद्देश्य यूज करा जायछि क्राउड एटी डैफोडिल्स को विषय यूज करा जायछि किंतु क्राउड होछि जनगहली किंतु एटी कवि डैफोडिल्स को गहली को वर्णना करिसेंती ए होस्ट ऑफ गोल्डन डैफोडिल्स बहुत संख्यक जो सुनेल जो हळदी कलर डैफोडिल्स को कवि देखिले ताको गोल्डन कलर डैफोडिल्स बोली वर्णना करछंती ए होस्ट ऑफ गोल्डन डैफोडिल्स होस्ट होची ए लार्ज नंबर ऑफ गोल्डन डैफोडिल्स beside the lake कोडी देखिले beside the lake beneath the trees floating and dancing in the breeze होची कोन ना मृदु पवन beside the lake हर्द पाखरे beneath the tree गच्छ तळे under the tree floating dancing in the breeze floating होची moving here there forward backward to and fro ए सब कोन फ्लोटरिंग बा एपाक सेपाक हेबा आग पछ हेबा एगो फ्लोटरिंग कह जाय फ्लोटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रिज किए डांस करूची फ्लोटरिंग और डांसिंग किए करूची डैफोडिल्स फ्लावर गोल्डन डैफोडिल्स एपाक सेपाक हे कि मृदु पवन रे डांस करूची ब्रिज डांसिंग इन द ब्रिज देन आमे एठी देखिबा ए स्टैंजा रे फर्स्ट स्टैंजा रे देखिबा राइमिंग स्कीम कौन व्हाट इज द राइमिंग स्कीम तमर मध्य क्वेश्चन आसीबो राइमिंग स्कीम होची पद संयोजन ओडिया रे जहा कहबा हमें पद संयोजन एका बळी सुबुथिबा दुईटी वर्ड को हमें राइमिंग स्कीम कहबे राइमिंग स्कीम कौन ना गोटे वर्ड रे हमर एठी अछि आई वांडर लोनली एज ए क्लाउड सहित नेक्स्ट लाइन नहले ए स्टैंजा रे सब लाइन को तमे कंपेयर करि परिबो सेही परी आ कोन सुभुची एठी हमें देखिबा कंपेयर करिवे आई वांडर लोनली एज ए क्लाउड दैट फ्लोट्स ऑन हाई ओवर वेल्स एंड हिल्स क्लाउड सहित हिल्स कोन एका उच्चारण होची म तुम गोटे एग्जांपल देखाई दोची मैन कैन दीटा जके एका वर्ड सेही भली एठी को वर्ड सब अछि लास्ट वर्ड को नै कि कंपेयर करिवो I wandered lonely as a cloud that floats on high over vales and hills. Cloud सहित hills कोन एका उच्चारण होउची कि पद संयोजन होउची होउनी तेनु तार आमे एठी दबा ए फर्स्ट लाइन को आमे ए दबा फर्स्ट लाइन को आमे ए दबा फर्स्ट लाइन को आमे ए दबा on high over vales and hills को हमें बी दबा तापरे when all at once I saw a cloud और crowd दीटा जको सेम होची तेनु ए क्राउड को मध्य ए दे दियो ए होस्ट ऑफ गोल्डन डैफोडिल्स और हिल्स दीटा जको सेम वर्ड उच्चारण कला बेले दीटा जको सेम वर्ड होची ट्रीज ब्रिज दीटा जाक मध्य सेम आसुची तेणु आम ये कौन पाइले राइमिंग स्कीम ए बी आउ सी सी है फास्ट आम ए देले नेक्स्ट आम बी देले देन ए बी आउ सी सी ये तुमको पचार ये पोएम रे डैफोडिल्स पोएम रो राइमिंग स्कीम कौन ना ए बी सी सी भल से मन रख पिला माने ये पोएम रो फास्ट स्टैंजा रो राइमिंग स्कीम जहा ये पोएम रे जेते गुडी स्टैंजा आसीबो सबुर राइमिंग स्कीम सेम हैला सबुर राइमिंग स्कीम गुडा सेम आसीबो यूज करिसंती सिमिली पर्सनिफिकेशन आउ सिमिली यूज हेची पर्सनिफिकेशन यूज हेची आउ हाइपरेबल सिमिली पर्सनिफिकेशन पोएम रे बहुत गुडे फिगर सब यूज हेची पर्सनिफिकेशन आउ सिमिली देखिए आम फास्ट सिमिली कौन व्हाट इज द सिमिल क्या कहबा सिमिली आम क्या कहबा देखिए फास्ट आम देखिए
I wandered lonely as a cloud that floats on high over vales and hills. फास्ट तमे सिमिली देखो सिमिली कौन जो सेंटेंस रे आज और लाइक रो यूज है कि गोटे वर्ड को कंपेयर करा जाय गोटे सेंटेंस को कहा को कंपेयर करा जाउथिबो कहा को कहा सहित कंपेयर करा जाउथिबो आज और लाइक रो यूज रे आमे सेठी सिमिली बोली कहिबे एंड मेटाफोर कौन व्हाट इज द मेटाफोर मेटाफोर कौन ना मेटाफोर होची जो वर्ड रे तमे देखिबो जो सेंटेंस रे गोटे कंपेयर हेइथिबो बट विदाउट आज आउ लाइक विदाउट आज लाइक रो यूज रे कंपेयर हेइथिबो किंतु आज आउ लाइक रो व्यवहार हेइ नथिबो से ताको कोन कहबे ना मेटाफोर आ पर्सनिफिकेशन कोन व्हाट इज द पर्सनिफिकेशन कोन गिविंग ऑन object or animal giving an object or animal human character कौन गिविंग an object or animal human character जेतबले गोटे एनिमल को बा ऑब्जेक्ट को तमे वस्तु बा एनिमल को ह्यूमन कैरेक्टर दबो सेतबले सेटी कोन यूज हबो पर्सनिफिकेशन भल क्लियर से बुझी परलो पर्सनिफिकेशन कोन सिमिली कोन मेटाफोर कोन देखिबा हमें एटी कौन सब यूज हेची कोठी सिमिली यूज हेची lonely as a cloud that floats on high over vales and hills as a cloud एटी आज यूज हेची आई वांटेड कवि एटी निजको निजे कंपेयर करिसंती कहा सहित गोटे बादल सहित एटी आज यूज हेची यदि लाइक भी थांता यूज हेतंता हमें सेटी भी कौन हेतंता सिमिली हेतंता किंतु जदि आज न थांता कि लाइक न थांता विदाउट आज आउ लाइक रो यूज रे जदि हेइ थांता ताले हमें सेटी कोन कहितंते सिमिली देन सॉरी मेटाफोर आज लाइक नथिले विदाउट आज लाइक रो यूज रे जदि सेंटेंस हैला हमें ताको मेटाफोर बोली कहिबे हैला देन सिमिली मेटाफोर तमे क्लियर हे गला एठी हमर सिमिली यूज हेची फर्स्ट लाइन रे When all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils. एटी क्राउड भल से देख क्राउड तुमको आगुरी कही क्राउड हूँ जनगहली हठात कवि गोटे कौन देखी जनगहली देखी हठात कवि जनगहली क्या हिसाब से मैंने लोक मान हिसाब से यूज करे ए हस्ट ऑफ गोल्डन डैफोडिल्स किंतु कवि एटी क्या सहित कंपेयर कर हस्ट ऑफ गोल्डन डैफोडिल्स तेणु ए जो सेकेंड टू लाइन रहिला ए होची कोन ए होची पर्सनिफिकेशन कोडी एटी होची क्राउड एटी होची क्राउड रे यूज हेची ए हाउस ऑफ गोल्डन डैफोडिल्स beside the lake beneath the tree fluttering and dancing in the breeze देखो तब नेक्स्ट देखो beside the lake beneath the trees fluttering and dancing in the breeze beside the lake beneath the trees and fluttering and dancing in the breeze एटी कोड यूज हेची ना फ्लोटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रिज डांस किए करती डांस मनीष मैंने डांस करती ह्यूमन बीइंग डांस करे किंतु एटी क्या यूज कर एटी डैफोडिल्स फ्लावर को कह जाइए तेणु आम एटी कौन कहे ना ये भी पर्सनिफिकेशन कौन व्हाट इज द पर्सनिफिकेशन गिविंग आन एटा भलसे मन रख गिविंग एन ऑब्जेक्ट और एनिमल ह्यूमन कैरेक्टर जहाँ को ह्यूमन कैरेक्टर दि जाए एनिमल बा ऑब्जेक्ट को सेठी आम पर्सनिफिकेशन यूज होइछ बोली जानि परिबा तमे जानि परलो तमे जानिलो ए स्टैंजा रे राइमिंग स्कीम कोन लास्ट वर्ड को देखा जाए राइमिंग स्कीम को डिटरमाइन करा जाए एटी जो ट्रीज आउ ब्रिज अच्छी जो राइमिंग स्कीम रो ट्रीज आउ ब्रिज एटा माने मिसी जाउची संगे संगे माने कोन फर्स्ट लाइन ट्रीज देन सेकंड लाइन रे ब्रिज किंतु एठी कोन हेची ना क्लाउड हिल्स तापरे क्राउड ए दिटा टिके डिस्टेंस अच्छी एटा मिस पाखापाखी अच्छी तेणु पाखापाखी अच्छी बोली राइमिंग कंप्लीट कह एटी कौन कह ना राइमिंग
complete. Then I think it's clear. Then next देखिबे the star that shine continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way. They stretched in never-ending line along the margin of a bay. 10,000 saw eye at a glance, tossing their head in sprightly dance. Then next stanza देखो भलो से क्लियर से बुझो. And देखो continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way, they stretched in never-ending line along the margin of a bay. 10,000 saw eye at a glance, tossing their heads in sprightly dance. Continuous as the star that shine and twinkle on the Milky Way. Continuous चालू रही है कौन चालू रही है as the star that shine star सब shine करुଥାଏ and twinkle on the Milky Way छाया पथरे सब ट्विंकल ट्विंकल होची मिंजी मिंजी करथाय दे स्ट्रेच्ड इन नेवर एंडिंग लाइन स्ट्रेच्ड स्ट्रेच होची लंबी जाइथिबा जो लाइन टा लंबी जाइची डैफोडिल्स फ्लावर कर parunahanti along the margin of a bay कौन हृद पाखरे गोटे गोटे बॉर्डर बॉर्डर भली बॉर्डर रे लंबी जाइछि कौन ना डैफोडिल्स फ्लावर्स 10,000 saw I at a glance tossing their head in sprightly dance 10,000 10,000 10,000 फ्लावर को कवि एका संगे देखिचंती आई एट ए ग्लांस आई एट ए ग्लांस कौन हठात माने एका थरे के देखिचंती एका थरे देखि खुशी होइचंती 10,000 saw I at a glance tossing their heads in sprightly dance tossing tossing होची नोडिंग करिवे देयर एठी काहा को कहै जाइची ना डैफोडिल्स फ्लावर को टॉसिंग देयर हेड्स इन स्प्राइकली डांस स्प्राइकली होची कोन ना लाइवली लाइवली होची जीवंत भाव में डांस करूछन टॉसिंग एपाक सेपाक करछंती मुंड दोहलौछंती टॉसिंग देयर हेड्स इन स्प्राइकली डांस कंटिन्यूअस एज द स्टार दैट शाइन tossing their heads in sprightly dance दे स्ट्रेच्ड इन नेवर एंडिंग लाइन दे स्ट्रेच्ड जो लंबी जाइथिबा लाइन जो जाइछि डैफोडिल्स फ्लावर कर तार शेष कवि देखि पारु नाहंती along the margin of a bay पाखरे जो बॉर्डर अछि से बॉर्डर मार्जिन में बॉर्डर बॉर्डर पाखरे बे होची कोन ना लेक लेक होची हर्द हर्द पाखरे जो बॉर्डर अछि गोटे एकाकी बॉर्डर जाइछि जहार की शेष नहीं 10,000 saw I at a glance एका थर के I at a glance एका थर के कवि केते फ्लावर देखिचंती 10,000 saw tossing their heads in sprightly dance tossing their head माने एपाक सेपाक करचंती नोटिंग करिवे बा फ्लोटरिंग जहाँ टॉसिंग मध्य से टॉसिंग देयर हेड्स इन स्प्राइकली डांस स्प्राइकली बा जीवंत भाव में डांस करूछंती लाइवली बा जीवंत भाव में डांस करिवे हेड्स इन स्प्राइकली तांको मुंड दोहलौछंती आ डांस करूछंती हाइपरबोल कौन तमे जानिछ सिमिली कौन मेटाफर कौन आउ पर्सनिफिकेशन कौन तमे जानिलो आउ हाइपरबोल कौन व्हाट इज द हाइपरबोल इज वे ऑफ स्पीकिंग और राइटिंग दैट मेक्स समथिंग साउंड बेटर हाइपरबोल इज वे ऑफ स्पीकिंग गोटे कहिबार वे और राइटिंग और दैट मेक्स समथिंग साउंड बेटर स्पीकिंग और राइटिंग बा कहिबा बा लेखिबा वे ऑफ कहिबा और लेखिबा दैट मेक्स समथिंग साउंड बेटर जहाँ गोटे कौन जहाँ तैयारी करे गोटे समथिंग साउंड बेटर किसी भल शुभिया कवि ये तुम देख दी 10,000 saw I at a glance that tossing their heads in sprightly dance 10,000 saw
10,000 saw I at a glance. हठात कवि 10,000 फ्लावर देखिले. कवि कौन से फ्लावर गुड़िक गोटे गोटे की गणी कि ना सी गोटे भल शुभाई गोटे डैफोडिल्स फ्लावर रो सुंदरता वर्णना करने से एका थरे के बहुत गुड़े फ्लावर देखी तेणु से 10,000 सॉ आई एट ए ग्लांस ये कौन यूज होती ना ये हाइपरबल यूज होती. हाइपरबल कौन जान लो व्हाट इज द हाइपरबल. हाइपरबल इज वे ऑफ स्पीकिंग. चाहिए मध्य नोट कर नोट कर. हाइपरबल इज ए वे ऑफ स्पीकिंग और राइटिंग दैट मेक्स समथिंग साउंड बेटर. जहाँ समथिंग साउंड गोटे शुभापी गोटे भल शुभ लेखा लेखा हुए बा स्पीक हुए स्पीकिंग. हाइपरबल बुझिपाल. देन नेक्स्ट स्टैंजा देखिबा. थर्ड स्टैंजा देखो. The waves beside them danced, but they outdid the sprinkle waves in glee. A poet could not be gay in such a drunkard company. I gazed, but little thought. I gazed, but little thought. What wealth to show me had brought. देखो the waves beside them danced, but they outdid the sprinkle waves in glee. outdid माने कौन ना अतिक्रम करिबा. outdid the waves होची कौन ना waves beside. waves होची तरंग जो ह्रदरे जो तरंग सब उठे से होची तरंग. the waves beside them danced. waves dance करुथिले but they outdid the sprinkle waves in glee. से तांको डांस टा तांकोटू अतिक्रम करिगला. कहा डांस डैफोडिल्स फ्लावर मानकर डांस वेव्स मानकर डांस ठारू आउरी भल थिला. स्प्रिंकल वेव्स इन ग्ले. ग्ले माने होची हैप्पीनेस. वेव्स इन ग्ले. Them danced, but they outdid the sprinkle waves in glee. Glee होची कौन. glee होची joy. glee joy बा happiness. Daffodils flower cheerfulness and brightness. outdid the तांको डांस रे तांको ठू बहुत सुंदर थिला. का वेव्स मानक ठारू. A poet could not be gay in such a drunkard company. A poet could not be gay in such a drunkard company. कंपनी ए जंकड कंपनी होची खुशी बा आनंद. जंकड कंपनी इन सच ए जंकड कंपनी तांको गोटे खुशी मिल जाइछि गोटे साथी मिल जाइछि. खुशी होबार गोटे साथी मिल जाइछि. ए पोएट कुड नॉट बी गे इन सच ए जंकड कंपनी. से बहुत खुशी हो जाइछन्ती. पोएट कुड नॉट बी गे but be gay in such a drunkard company. I gazed but little thought what wealth the show to me had brought. I gazed but little thought. I gazed एमती लॉन्ग टाइम पे देखिया गोटे फ्लावर को से डैफोडिल्स फ्लावर को से बहुत समय धरी देखुचंती. आई गेज्ड बट लिटिल थॉट मीन छोट भावना नुह. लिटिल थॉट होची नो थॉट विदाउट थॉट. कि से किछि भाबी पारु नाहंती. कवि एठी किछि भाबी पारु नाहंती. से किछि कहि पारु नाहंती किछि भाबी पारु नाहंती. व्हाट वेल्थ टू शो मी हार्ड ब्रॉट. से तांको केते संपद आनी देछि केते खुशी आनी देछि. संपद सेठी खुशी रे कंपेयर करछंती. गोटे केते संपद व्हाट वेल्थ दी शो टू मी हार्ड ब्रॉट. से केते खुशी आनी देछि कवि को. से किछि भाबी पारु नाहंती. से किछि कहि पारु नाहंती. लिटिल थॉट नो थॉट. लिटिल थॉट मीन्स
नो थॉट से किसी भाभी पारुनाहांती से एते खुशी तांको डैफोडिल्स फ्लावर टी आनी देछि तांको जो टॉसिंग देयर हेड्स बा जो फ्लोटरिंग जो बहुत गुड़े 10,000 फ्लावर देखले बहुत गुड़े फ्लावर देखिले एका संगे बहुत खुशी हो जाउछंती से बहुत खुशी हो जाउछंती तेणु करी ते कहछन जे केते खुशी केते संपद डैफोडिल्स फ्लावर तांको पई केते संपद आनी देछि तांको पाखरे धन धन आउ किछि दरकार नाही तांको ए खुशीटा तांको बहुत खुशी देछि धन ठारू भी बहुत खुशी देछि देन नेक्स्ट स्टैंजा देखो For often when on my couch I lie in vacant or passive pensive mood, they flash open that inward eyes, which is the blaze of solitude, and then my heart with pleasure fill, and daffodils with the and dances with the daffodils. For often when on my couch I lie in vacant or pensive mood, they flash upon the inward eyes, that inward eyes, which is the blaze of solitude, and then my heart with pleasure fill, and dances with the daffodils. Often hoji often. Often when my coach means होची bed I lie ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଶୋଇ ପଡ଼େ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ମୋ ବେଡ୍ ରେ ଶୋଇ ପଡ଼େ when on my coach I lie in vacant or passive mood भलसे क्लियर से पिलामाने बुझ तमर ए सब क्वेश्चन आसीबो vacant or passive mood कोन vacant कोन passive mood कोन pensive mood कोन vacant means होची free of thought free from thought କିଛି ବିନା ଥଟ୍ରେ ମାନେ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ବିନା କିଛି ଚିନ୍ତା ବିନା କିଛି ଚିନ୍ତାରେ ଆମେ ଶୋଇପଡ଼ୁ ସେଇ କଥା କିଛି କହିଛନ୍ତି ବିନା କିଛି ଚିନ୍ତାରେ ଭ୍ୟାକେଣ୍ଟ ଅର୍ ପେନ୍ସିଭ୍ ମୁଡ୍ କ'ଣ ପେନ୍ସିଭ୍ ହେଉଛି ଭାରାକ୍ରାନ୍ତ ମୁଡ୍ରେ ଭ୍ୟାକେଣ୍ଟ ଅର୍ ପେନ୍ସିଭ୍ ମୁଡ୍ ବୁଝିଲେ ଦେ ଫ୍ଲାସ୍ ଓପନ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇନୱାର୍ଡ ଆଇଜ୍ दे फ्लाश एटी दे कहा को रिफर करे जाईची दे इटी ड्रैफोडिल्स फ्लावर ए पोएम रे जेते गुडी को दे अछि से सब गुडी को ड्रैफोडिल्स फ्लावर को पई से दे यूज हेचे दे फ्लाश ओपन दैट इनवर्ड आईज दे फ्लाश मीन्स होची झलसी उठिबे दे फ्लाश ओपन दैट इनवर्ड आई से तो जेतेबेले से सोई पडुछंती वैकेंट और पेंसिव मूड रे तांकर कोन ता फ्लाश कोन तांको अंतर्चक्षु खोली हे जाउची आ फ्लाश ओपन कोन झलसी उठ ड्रैफोडिल्स फ्लावर माने दे फ्लाश ओपन से माने झलसी उठुछंती केउ माने ड्रैफोडिल्स फ्लावर माने दी गोल्डन ड्रैफोडिल्स फ्लावर बहुत सुंदर लगुच कवि को से माने दृश्य देखिए व्हिच इज द ब्लेस ऑफ सॉलिट्यूड व्हिच इज जोंटी ब्लेस एंड ब्लेस ऑफ सॉलिट्यूड मीन्स कौन हो एकाकी ब्लेस हो कौन परफेक्ट हैप्पीनेस दे व्हिच इज द ब्लेस ऑफ सॉलिट्यूड माने एकाकी समय रे तांको बहुत खुशी आनी देउची and then my heart with pleasure feel तांका हृदय खुशी रे भरी जाउची कोन फील होची प्लेजर फील खुशी रे आनंद रे भरी जाउची एंड डांस विथ द ड्रैफोडिल्स फ्लावर मानक सहित तांको से निजे डांस करूछन के डांस करूची तांको हार्ट से जेतो सोइथिबा बेले डांस करूछंती all are clear I think you all are clear thank you so much मु नेक्स्ट वीडियो रे तम पई किछि क्वेश्चन आनिबी जा द्वारा तमे आउ भलो से बुझी परिबो मोर पर वीडियो देखिया पई लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दियो आ परे गोटे भलो वीडियो आनिबी जा द्वारा तमे किछि क्वेश्चन आनिबी ता द्वारा तमे समस्त बुझी परिबो I think you all are clear. Thank you so much.